देखंतु मु आज आपण को गोटे गुड़े अदा सहित कैंडी देखा जाऊँगी थंडा काश जेहेतु एबे समस्त को होची से मुझे को अदा गुड़ कैंडी देखा जाऊँगी। देखंतु यहाँ गुड़ यहाँ अदा देखंतु मु अदा को ग्राइंडिंग कर देइछि। देखंतु वर्तमान तार रसटा को अधा बाहर कर देथिले। देखंतु एमती अदा रसटा को एमती बाहर कर देबे गोटे जगह रे। गोलमरिच गुंड पकेबे, गोलमरिच गुंड पकेबे आउ जायफल भी पकेदेबे। आपको टिके कद्दूकस करके जायफलटा को एथरे पकेदेबे। जायफलटा बहुत भल होता है काश पई की। देखंतु एमती कद्दूकस जायफलटा टिके करदेबे। देखंतु एथरे अदा रस गोलमरिच जायफल पकई दीछि। ए मिश्रणटा एबे आमे तैयारी करबा गुड़ सहित। देखंतु वर्तमान आमे गुड़ पकेइबा करेई रे। वर्तमान मु करेई रे गुड़ पकेइबी। एटा टिके मेल्ट हबो। ठंडा दिन रे समस्तंकर प्राय काश हुए सेथिबाई आपण जदी कप सिरप रु बंचिकी कैंडी खाइबे आपणकर काश बहुत भल हो। ठंडा भी भल हम आपण खाइबा सहित आपण घरे भी समस्त को देबे। देखंतु वर्तमान जो मिश्रणटा अदा गोलमरिच जायफल मिश्रणटा को एथि आम एमती देवा। हवा पाई समय लगिवो। देखंतु यहाँ हवापाई बेसी नुह 5 मिनिट मात्र आमको लगे। देखंतु वर्तमान आमर ये जो मिश्रण रे मु ये चाट मसला टिके पकई दूची। यहाँ ऑप्शनल अच्छे आपण चाहिए पकेबे नहले पकेबेनी। ये चाट मसला पकेले टिके हाजमोला टेस्ट आसे पिला मानु को टिके भल लागे हले आपण चाहिए स्किप कर दे। देखंतु वर्तमान हेई गलानी हमर जेमती आपण सिराटा करंती। देखंतु चामच रे पूरा लागी रही छे। देखंतु पानी रे पके के आपण पूरा हेई गला। देखंतु ए देखंतु एटा देखंतु हमर पूरा हेई गला। वर्तमान देखंतु एठी गोटे मु प्लास्टिक इटे बिछेई देछि कारण प्लेट रे रखिले उठेया को कष्ट हबो उठिबनी। देखंतु वर्तमान में एमती प्लास्टिक ऊपर एटा ढाड़ी देली। परिया करछ आपण जदि पूरा सुखेया पई चाहिए सुखेई कि ताको जरी रू बाहर करिके पीस पीस करि परिबे। जदि आपण चाहिए पानी हाथ टिके जस्ट एमती पानी हाथ करिके एमती कैंडी शेप रो एमती देखंतु मु एठी गोटे करिके रखिछि। देखंतु एमती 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 रखिदेवे गोटे बहुत ताती तो एमती। देखंतु आपण को काश सिरप खाइया को पड़िबनी। आपको करिवे तापरे मते कमेंट रे मतामत जणेबे। देखंतु एमती देखंतु मो बो को बहुत ठंडा काश होईछि सेथि पई कि मु कहली आज जेमिति हेले मु प्रस्तुति करिवे। देखंतु मो बो कहले दउछि ने खाइले केमति लागछि भल लागुछि भल। देखंतु फाइनली हमर कैंडी प्रस्तुत हो गला। देखंतु गुड़ कैंडी एमती आपण प्रस्तुत करिवे।